इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, चार्जर प्लग इन किया इसका, तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट जो है ना ये ऑन नहीं हो रही, हार्ड की लाइट है ये, ठीक है। ये ब्लिंक नहीं कर रही किसी किस्म की। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ, तो ये किसी किस्म की जो है ना वो स्विचिंग नहीं है, बिल्कुल डेड कंडीशन है। और इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है रिपेयरिंग के लिए। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए हमें इसको जो है ना वो ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल की क्रोमबुक है, एक डेल क्रोमबुक है, 113189 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, चार्जर प्लग इन किया इसका, तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट जो है ना ये ऑन नहीं हो रही, हार्ड की लाइट है ये, ठीक है। ये ब्लिंक नहीं कर रही किसी किस्म की। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ, तो ये किसी किस्म की जो है ना वो स्विचिंग नहीं है, बिल्कुल डेड कंडीशन है। और इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है रिपेयरिंग के लिए। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए हमें इसको जो है ना वो ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। ये बैक से इसके जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं ये स्क्रू ओपन कर लेंगे इसके। बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह, ये स्क्रू इसके ओपन हो गए हैं। अब ये बैक कवर जो उसका डी पैनल है इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये डी पैनल ओपन हो गया इसका। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। तो ये पावर वाला जैक है इसका। बोर्ड चेक कर लेंगे, कोई ब्लास्टिंग वगैरह तो नहीं है किसी किस्म की। और बोल्ट चेक कर लेंगे इसके पास हो रहे हैं या नहीं। लेकिन उससे पहले आपने क्या करना है, इसकी बैटरी जो है ना सबसे पहले आपने उतार लेनी है। बिस्मिल्लाह, ये बैटरी का जैक है, ये उतार ली है। तो अभी जो है ना इसको लगाएंगे हम चार्जर। चार्जर के ऊपर स्विचिंग करेंगे, इसकी ऑन करने की कोशिश करेंगे। कई दफ़ा ऐसा होता है कि बैटरी जो है ना वो वोल्टेज जो है ना वो बिल्कुल डेड हो गई होती है, उसकी वजह से वोल्टेज जो है ना वो जो है ना ऑब्जर्व कर लेती है अपने अंदर। तो ये चार्जर प्लग इन किया मैंने। बिस्मिल्लाह, अब ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। तो अभी फ़िलहाल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई जो है ना वो लाइट ऑन नहीं है। तो अभी ये वोल्टेज चेक कर लेंगे इसके कि वोल्टेज इसके बन रहे हैं या नहीं बन रहे। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये 19 वोल्ट आ रहे हैं इसके, ठीक है। ये आगे फ्यूज़ लगा हुआ है, तो ये फ्यूज़ के दूसरी साइड पे चेक कर लेते हैं। ये दूसरी साइड के ऊपर 19 वोल्ट नहीं जा रहे, ठीक है। ये इसका मतलब है कि फ्यूज़ जो है ना वो उड़ा हुआ है। ये 19 वोल्ट आ रहे हैं, आगे जो है ना फ्यूज़ बोल्ट क्रॉस नहीं कर रहा। तो अभी ये फर्स्ट पे तो फ्यूज़ लगाएंगे हम, ठीक है। लेकिन उससे पहले ये इसका जो हीट सिंक है ये ओपन करके चेक कर लेंगे कि आगे जो है ना किसी किस्म की ब्लास्टिंग तो नहीं है या कुछ शॉर्ट तो नहीं है। ये फ्यूज़ जब उड़ता है तो कोई ना कोई जो है ना आगे शॉर्टेज या ब्लास्ट हुआ होता है जिसकी वजह से फ्यूज़ उड़ता है। तो अभी जो है ना इसकी ब्लास्टिंग वगैरह चेक कर लेंगे। ये हीट सिंक ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह जी, हीट सिंक ओपन हो गया इसका। तो ये नीचे ब्लास्टिंग किसी किस्म की तो नहीं लग रही। तो अभी इसको लगाएंगे हम फ्यूज़। फ्यूज़ लगा के तो फिर इंशाल्लाह इसको वोल्टेज दे के चेक करते हैं। ये फ्यूज़ लगा लेंगे इसको इस जगह पे। बिस्मिल्लाह जी, ये फ्यूज़ लगाया इसको, ठीक है। तो अभी इसको पावर दे के चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह जी, ये फ्यूज़ लगाया था हमने लेकिन फ्यूज़ उड़ गया। तो अभी ये बोर्ड बाहर निकाला हमने। तो ये चेक करिए ज़रा, ये पीछे कार्बन आया हुआ है इसको, ठीक है। इस साइड पे भी और ये इस साइड पे भी कार्बन आया हुआ है। तो ये कार्बन इसका क्लियर कर लेंगे और देखेंगे आगे कौन सी चीज़ शार्ट है जिसकी वजह से ये फ्यूज़ उड़ रहा है बार बार। तो इसकी पहले तो सफाई कर लेंगे ये कार्बन की, ठीक है। एक ये कार्बन है, दूसरा इस साइड पे है। इन कार्बन की सफाई कर लेंगे, उसके बाद फिर जो है ना चेक करेंगे कौन सी चीज़ जो है ना वो शार्ट है। ये PFI, इसको भी जो है ना कार्बन आया हुआ है, तो ये भी इसकी भी सफाई कर लेंगे। इस पर लीजिए, ये PF शार्ट था, ये PF लगाया है। तो अभी इसको जो है ना ऑन करके चेक करते हैं, फिटिंग करके थोड़ी सी कि ऑन होता है या नहीं होता। इस पर लीजिए, ये पैक ही है। तो ये चार्जर प्लग इन करता हूँ मैं इसका। चार्जर प्लग इन किया है।
अभी पावर वाला बटन ये चेक कर रहे हैं, लाइट इसकी ऑन हो रही है, ये डिस्प्ले भी इसका शो हो गया है। ठीक है, प्रॉब्लम इसका पीएफ का निकले। तो अब इसको प्रॉपर जो है ना वो चेकिंग के लिए मुकम्मल ऑफ़ करके फिर इसकी विंडो वगैरह जो है ना वो रन कर लेंगे क्रोम की। ठीक है, ये विंडो भी इसकी रन हो गई है। इसको कंप्लीट पैक कर लेते हैं। कंप्लीट पैक करते हैं तो फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं दोबारा से। इस फिलहाल लेंज ये कंप्लीट पैक हो गया है, तो ये विंडोज़ की रन हो रही है क्रोम बुक की, तो बिल्कुल ओके हो गया है। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।